इस वीडियो को पूरा देखिए। चलो भाई। साला तुमको रोके हैं कि बीड़ी मत पियो, अगर चोरी करते समय खांसे तो साले जान ले लेंगे तुम्हारी। अरे देवा, साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा, फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये लोग? अरे खतरनाक लोग हैं।